अस्सलाम वालेकुम भाईजान जी तो सारा चैनल गुराया डायरी फार्म माशाल्लाह सारे को जानवर है बहुत ही प्यारे जानवर हैं तो तक इंट्रोडक्शन करने से पहले जानवर सारे माशाल्लाह पसंद कर गिनो दो जानवर हैं बहुत खूबसूरत जानवर हैं माशाल्लाह पहले जानवर देख इंट्रोडक्शन तक बाद करने से भाई जुल्फ़कार का फार्म है तो माशाल्लाह भाई जुल्फ़कार भी इस टाइम मौके पर मौजूद खड़े। अस्सलाम वालेकुम भाई जुल्फ़कार, क्या हाल है भाईजान? भाईजान तबीयत से ठीक है? भाईजान माशाल्लाह ताला जानवर बहुत खूबसूरत हैं, इन्हें थोड़ा तारफ़ करवा दो जानवर थोड़ा इंट्रोडक्शन। ये दूसरा सुबह के जानवर ने दोवें। अच्छा 35 लीटर प्लस वाले जानवर ने। ठीक है जी। तो 10-10 दिन सून चो बकाया लेंदे ने। अच्छा माशाल्लाह तो इन्हां दा पहला वार है दूजा वार है दूसरा सुबह ने दोवें दूसरा। दूसरा सुआ। अच्छा माशाल्लाह अपना एड्रेस दे दो। एड्रेस साडा जिला लोधरा है। ठीक है जी। भाई सी पैक तो आवे तो सूजाबाद इंटरचेंज 14 किलोमीटर है। ठीक है मुल्तान इंटरचेंज है 50 किलोमीटर। ठीक है नाल गेलेवाल शहर 4 किलोमीटर ते मुल्तान वाले पासों को भाई आवे तो फिर है गल्ला मोड़ शहर है 7 किलोमीटर ते। अच्छा तो अपना मोबाइल फ़ोन नंबर रब्ता नंबर दे दो। 342 870 7581 एक व्हाट्सअप नंबर है, एक कॉल नंबर है। दूसरा नंबर 0300 पूरा 140 7581। कोई भाई अमेरिकन जानवर लेना चाहता हो तो भी साढ़े को फार्म से मौजूद ने। कोई भाई हिफर 7 महीनों की 8 महीनों की 6 महीनों की गप्पन लेना चाहता है वो भी मौजूद ने। ये जानवर असी बाहरों परचेज किए हुए हैं जिन्हें फार्म चो या मंडी चो। तो बाकी साढ़े को जानवर हैं कोई मझ अच्छी लेना चाहता हो तो इस नंबर पर रब्ता कर लो। ठीक है मोबाइल तो आप चल बस।